मोती एक बड़ा और भारी भरकम कुत्ता था जिससे सब डरते थे। लेकिन मोती का दिल बहुत नरम था। एक दिन बारिश में उसने देखा कि एक नन्ही चिड़िया घोंसले से गिर गई है और भीग रही है। मोती ने उसे अपने बड़े पंजों से नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि उसे धीरे से उठाकर अपने गर्म घर डॉग हाउस में ले गया। उसने चिड़िया को अपने शरीर की गर्मी से सुखाया। अगली सुबह जब चिड़िया ठीक हुई तो वो उड़ने से पहले मोती के नाक पर बैठकर उसे धन्यवाद कह गई। तब से वो चिड़िया हर रोज मोती से मिलने आती है और दोनों की दोस्ती पूरे मोहल्ले में मशहूर है।